हेलो फ्रेंड्स, 100% इलाज चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, ये चैनल आयुर्वेद के प्रशिक्षित लोगों द्वारा चलाया जा रहा है, इसलिए इस चैनल पर आपको मिलते हैं हर तकलीफ के 100% सफल इलाज। दोस्तों, खांसी के कारण खांस खांस कर अगर परेशान हो गए हैं और कोई दवा असर नहीं कर रही हो, तो आज मैं आपको एक ऐसा घरेलू नुस्खा बता रहा हूँ जो खांसी में तुरंत फायदा करता है और खांसी को ठीक कर देता है। खांसी के लिए जो नुस्खा आपको तैयार करना है, उसके लिए आपको चाहिए अदरक, नींबू, शहद और पानी। सबसे पहले अदरक के एक मीडियम साइज के टुकड़े को छीलकर उसके लंबे टुकड़े काट लीजिए। अदरक के इन टुकड़ों को 1 कप पानी में डालकर उबाल लीजिए। फिर इस पानी को थोड़ी देर ठंडा होने के लिए छोड़ दीजिए। जब ये पानी पीने लायक हल्का गर्म रह जाए तो इसमें आप आधे नींबू का रस और आधा चम्मच शहद अच्छी तरह मिला लीजिए। बस आपकी खांसी की दवा बनकर तैयार है। आपको इसे दिन में 2 से 3 बार गर्म ही पीना है। इसे पीने से गले का इन्फेक्शन बहुत जल्दी दूर हो जाता है, जिससे खांसी में तुरंत आराम आ जाता है और खांसी बहुत ही जल्दी ठीक हो जाती है। साथ ही खांसी के साथ होने वाले गले के दर्द, सर दर्द, सीने के दर्द में तुरंत ही फायदा मिल जाता है। अदरक, नींबू और शहद तीनों ही कीटाणु और विष को खत्म कर देते हैं। इन तीनों की पावर ट्रिपल होकर जब काम करती है तो इमीडिएट रिलीफ आता ही है। इसलिए खांसी और खांसी के साथ होने वाली कई तरह की प्रॉब्लम्स को एक साथ ठीक करने का ये एक सबसे अच्छा घरेलू नुस्खा है। ये नुस्खा बच्चों के लिए भी यूज कर सकते हैं। बच्चों के लिए इसे यूज करते टाइम ये ध्यान रखें कि 2 साल से कम उम्र के बच्चों को ये नुस्खा नहीं देना है। 2 साल से ज्यादा उम्र के बच्चों को ये दिया जा सकता है और सभी चीजों की मात्रा आधी कर देनी चाहिए। तो ये था खांसी का एक जबरदस्त घरेलू नुस्खा। आप इसे यूज कीजिए और खांसी से जल्दी छुटकारा पाइए। आप हेल्दी और हैप्पी रहें। इन्हीं विशेष के साथ आपसे विदा लेता हूँ। अगले वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी। दोस्तों, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और फिर इस बेल आइकन को क्लिक कीजिए, जिससे हमारा नया वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके।